हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। आज हम लोग स्क्विला 30 या 200 डॉक्टर ईबी नैश के लीडर्स नैश बुक के होम्योपैथिक सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। रोगी को खांसी के साथ छींके भी आती है। स्क्विला में खांसते खांसते रोगी की आँख में पानी भर जाता है तथा इच्छा न रहने पर भी पेशाब निकल जाता है। कास्टिकम 200, एकोनाइट 30 या 200, स्पॉन्जिया 30 या 200, इपिकाक 30 या 200 देने से खांसी में बहुत जल्दी आराम होने लगता है। कई बार रोगी को फुसफुस वेस्ट में सुई चुभने की तरह दर्द होता है। इस प्रकार का विकार रस क्षरण की अवस्था में या रस क्षरण न होने की अवस्था में भी उत्पन्न हो जाता है। जब भी खांसी आए तो दवा पानी में डाल के ही 5 बूंद हर आधे घंटे पे बदल बदल के, एक बार एकोनाइट 30, फिर 15 मिनट के बाद, आधे घंटे के बाद स्क्विला 30, इपिकाक 30, ब्राइनिया 30, रस्टाक्स 30, फॉस्फोरस 30, चाइना आर्स 30, आर्सेनिक अल्बा 200 और रस्टाक्स 200 लेने से सांस फूलने में भी बहुत जल्दी फ़ायदा होने लगता है। और निमोनिया में भी एकोनाइट, इपिकाक और आर्सेनिक अल्बा और 30 या 200 और रस्टाक्स 200 बारी बारी से लेने से सांस फूलने की बीमारी ठीक हो जाती है बहुत जल्दी। पानी में दवा हर बार पीने से सिरप का काम करती है। हर 15 मिनट आधे घंटे पे दवा डाल के बारी बारी से दवा लेने से बहुत जल्दी खांसी ठीक हो जाता है। अगर बुखार हो तो एक दिन खाना बंद कर दे, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला, उस पर चाइना आर्स 30, रस्टाक 200, एकोनाइट 30, इपिकाक 30 या 200 लेने से बहुत जल्दी, बेलाडोना 200 लेने से, ब्राइनिया 200, फॉस्फोरस 30 या 200 लेने से बदल बदल के एक ही दिन 2 दिन में खांसी, बुखार, सांस फूलना बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। पानी उबाला, गुनगुना पानी में 5 बूंद दवा डाल के पीने से बहुत जल्दी खांसी ठीक हो जाती है। गले में घरघराहट की आवाज़ होती है, बलगम के रूप में बहुत अधिक श्लेष्मा निकलती है। घरघराहट में हिपरसल 30, रिउमैक्स 30 या 200, कास्टिकम 200 जो पेशाब खांसने से निकल आता है, देने से बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। तथा सुबह आने वाली ढीली खांसी, शाम के समय आने वाली सूखी खांसी से भी अधिक कष्टप्रद होती। बर्बेस्कम थैप्सस खोखली तथा गहरी खांसी, स्वर भंग हो जाता है तथा गले में बंसी की तरह से आवाज़ आती सुरीली। मैंने इसकी कम पोटेंसी वाली खुराक से इस लक्षण वाले अनेक रोगियों को ठीक किया। सेनेगा क्यू या 30 रोगी को खांसी आती है तथा बहुत अधिक बलगम निकलता है। ऐसा लगता है कि रोगी का गला श्लेष्मा से भर गया है। सांस में तकलीफ होने के साथ ही घरघराहट की आवाज़ निकलती तथा साए साए का शब्द भी निकलते हैं। वृद्ध व्यक्तियों के लिए यह दवा विशेष रूप से फायदेमंद। गम्बोजिया 30 या 200 होम्योपैथिक मेडिसिन डॉक्टर ईबी नैश
के लीडर्सनेस के बुक के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। गम्बोजिया 30 या 200 यह दस्तों की एक बहुत उत्तम औषधि, लेकिन चिकित्सकों द्वारा इसका अधिक उपयोग नहीं किया जा रहा है। इस औषधि के रोगी भी क्रोटन टिक की रोगी की तरह अचानक ही पखाना लग आता है और एक बार में ही सारा मल गन शॉट स्टूल की तरह से बाहर निकल जाता है। क्रोटन टिक के 30 या 200 के रोगी के मल की तरह इसके रोगी को मल भी पानी की तरह पतला होता है, उसका रंग पीला होता है, लेकिन क्रोटन टिक में थोड़ा सा भी कुछ खा लेने पर रोगी को अधिक पखाना आने लगता है। लेकिन यह लक्षण गम्बोजिया में नहीं मिलता है। गम्बोजिया में पूरा मल पीला और तथा पतला और बंधा हुआ भी एक ही झोंक में बाहर निकल पड़ता है तथा मल त्याग के बाद रोगी को बहुत राहत महसूस होने लगती। कई बार इसमें मलद्वार में जलन होने लगती। यह लक्षण आर्सेनिक अल्बा 200, आयरिस वर्स 30 या 200, कैप्सिकम 30 या 200 में भी मिलता है। इससे पुराना और नया दोनों प्रकार का ही अतिसार रोग ठीक हो जाता है। इसके रोगी को आंत में बहुत गड़गड़ाहट भी होती है। ग्रेसियोला 30 या 200, ग्रेसियोला ऑफिसिनेलिस, इस दवा के रोगी को भी पानी की तरह पीले रंग के दस्त होते हैं और मल तेज़ी के साथ बाहर निकलता है। बच्चों को गर्मी के मौसम में लगने वाले दस्तों की यह एक उत्तम दवा है। इस प्रकार के दस्तों से ग्रस्त शिशु बहुत अधिक ठंडा पानी बार बार पीता। इस औषधि के अनेक लक्षण एलो 200 के लक्षणों से भी मिलते हैं, लेकिन एलो 200 में अर्श का लक्षण नहीं पाया जाता। ओलियंडर 30 या 200 अपच के कारण होने वाले दस्तों की यह एक बहुत बढ़िया दवा है। अघोवायु खारिज होने के साथ साथ अनजाने में पखाना निकल आता है, उसमें एलो 200 लेने से भी बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। और एलस्टोनिया 30, थोड़ी सी वायु खारिज होने पर भी पखाना निकल जाता है, जिसके कारण रोगी का अधो वस्त्र खराब हो जाने की संभावना बराबर बनी रहती है। मैंने इस औषधि का प्रयोग कर उक्त विकार से पीड़ित एक पुरानी मरीज की लड़की को बिल्कुल ठीक कर दिया था। वह कई वर्ष से इस रोग से पीड़ित थी। मैंने उसे 200 पोटेंसी खुराक दी थी। वह मेरी ही पुत्री थी। मैंने कितनी ही दवाओं का इस प्रकार प्रयोग किया था, परंतु लाभ न होते देखकर मैंने उसके जीवन से लगभग निराश हो चुका था। लेकिन ओलियंडर 30 से यह बिल्कुल ठीक हो गई और उसका अतिसार रोग भी दूर हो गया, बल्कि वह पूरी तरह स्वस्थ हो गई। ग्रेसियोला, गम्बोजिया 30, क्रोटन टिक 30, एलो 200 और ओलियंडर 30 या 200 देने से और एक दिन दूध चाय बतासा पानी उबाला लेने से बिल्कुल टट्टी ठीक हो जाती।